बहुत समय पहले एक छोटे से गांव में एक गरीब लड़का रहता था। उसके पास न तो खिलौने थे न ही अच्छे कपड़े, लेकिन उसके पास एक छोटा सा कुत्ता था जिसका नाम वह चिंकी रखता था। एक दिन लड़का और चिंकी खेतों में खेल रहे थे। तभी उसे एक चमकती हुई पुरानी चाबी मिली। लड़के ने सोचा यह किसकी होगी। वह चाबी लेकर जंगल के किनारे पहुंचा जहां एक पुराना ताला पड़ा था। जैसे ही उसने चाबी डाली, ताला खुला और अंदर से ढेर सारे किताबें और खिलौने निकल आए। गांव के सारे बच्चे इकट्ठा हो गए। अब सबके पास पढ़ने और खेलने के लिए बहुत कुछ था। लड़के ने सीखा कि असली दौलत सोना चांदी नहीं, बल्कि खुशी बांटने में है।